एक खुले जंगल में कंगारू अपने छोटे बच्चे के साथ पानी पी रहा था। अचानक झाड़ियों से तेज रफ्तार चीता निकल पड़ा। कंगारू ने बच्चे को अपनी थैली में छुपाया और लंबी छलांग लगाकर भागा। चीता पूरी ताकत से दौड़ा, लेकिन कंगारू की तेज छलांगों के आगे हार गया। कुछ दूर जाकर कंगारू रुका, बच्चे को सुरक्षित बाहर निकाला